कॉफ सिरप बीमारी को क्योर नहीं करते हैं, सिर्फ सिम्टम्स को ट्रीट करते हैं। कॉफ सिरप डोज के हिसाब से देने चाहिए और ओवरडोज नहीं करना चाहिए। 4 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए यूएस FDA ओवर द काउंटर कॉफ सिरप रिकमेंड नहीं करता है। कॉफ सिरप पीने से अब्यूज़ पोटेंशियल यानी एडिक्शन का पोटेंशियल बढ़ जाता है। कॉफ सिरप्स के साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं। कुछ बीमारियों में जैसे हार्ट डिजीज़ और फिट्स वगैरह में कुछ दवाइयाँ कॉन्ट्राइंडिकेटेड यानी रिकमेंडेड नहीं होती हैं और जितना ज़रूरत है उतना ही कॉफ सिरप पीना चाहिए और वो भी डॉक्टर के